जाहीर नाही काय महत्वाचं म्हणजे असं आहे की गडचिरोली गडचिरोलीचं तिकीट फायनल झालं नाही म्हणजे टेन्शन आहे सगळं म्हणजे सगळ्यांना टेन्शन झालेलं आहे एका सीट करता सगळं महाराष्ट्रात थांबून त्या दृष्टिकोनातून लवकरच जास्त मला वाटतं आज निर्णय होईल आणि जे कोणी महायुतीचा उमेदवार राहील त्याच्याकरता आपण निवडून आणण्याचं काम माझ्या वतीने केलं जाईल बाबा अपन आग्रही होते सुधा बोलना वरिष्ठ सर का उत्तर मिलेगा ना वरिष्ठ लोग बोलाबल मै आता के सगे नेता बसले आज सुधा दिल्ली में जाए जे का निर्णय हो निर्णयप्रमाने करू जो को उमेदवार महायुति का निचा काम आपण करणार कमी उरलेला अशा परिस्थितीत नामांकन अर्थ भरण्यासाठी प्रक्रिया आहे नाही प्रक्रिया सगळं सगळं व्यवस्थित आहे सगळे लोक सगळे उमेदवार फिरलेले आहेत सगळं या निर्वाचन क्षेत्रामध्ये सगळ्यांचं फिरणं झालेलं आहे आता नॉमिनेशन करण्याकरता काय आपल्याला एक चार तास राहिला की नॉमिनेशन होऊ शकते कोणी भरू शकते त्याला काय नाही सगळ्यांनी ठेवलेलं आहे ज्या ज्या उमेदवार आहेत उभं राहणारे अपेक्षित ये सग कागजपत्र सर तैयार के मजा सुधा कागदपत्र तैयार है जर पक्षा आदेश आला तो अपन भरूरा नहीं राजा, सर ये बताइए हाँ, की सीट अभी तक फाइनल नहीं हुई क्या हुई और क्या तक तक फाइनल होने के चांसेस नहीं मैं अभी आज मेरे ख्याल से आज सेंट्रल कमेटी बीजेपी की बैठी है और उसके बाद फिर हमारे नेता लोग बैठेंगे और उसके बाद में निर्णय जल्द हो जाएगा आपने टिकट के टिकट मांगा है क्या आपको टिकट या किसी मैंने और इच्छा जाहिर मैंने इच्छा जाहिर किया है कि मुझे खड़ा रहना था और है तो इस दृष्टिकोण से आगे क्या निर्णय होगा महायुति के नेता लगन क्या कहते हैं उसके ऊपर से जो भी निर्णय होगा उचित निर्णय जो भी होगा उसके लिए हमको सबको मिलकर हमारे उम्मीदवार को के लाना है जब हमारा अपेक्षा है कि चार सौ के पार जाना है तो हर उम्मीदवार को के लाने की जवाबदारी एक मंत्री इस महायुति का होने के वजह से मेरा जिम्मेदारी है कि जो भी मेरे गढ़चू जिला का हो या फिर हमारे भंडारा गोंदिया है ये दोनों सीट के ऊपर ज्यादा से ज्यादा मतों से उम्मीदवार जो भी दिया जाएगा उसको चुनके लाने की जवाबदारी मेरे रहेगी बीजेपी की सिटिंग सीट है वो उसमें ऐसे में लागे को क्या टिकट मिल नहीं पाएगी सीट नहीं सिटिंग सीटें पर मेरिट के ऊपर जो भी डिसीजन होगा मेरिट पे जो चुनके आ सकता है उसके ऊपर निर्णय होगा थैंक यू धन्यवाद